इसीलिए इधर डाल के चले जाएंगे गाइस। तो हेलो गाइस, देखो यार कांक्रीट का गाड़ी कैसा होता है भाई, सामने से देखने में भाई। देखो यार अभी कांक्रीट ज़्यादा हो गया ना, इसीलिए अभी इधर नीचे डाल के चले जाएंगे गाइस। देख लो यार, इससे जो है ना कांक्रीट दिया जाता है गाइस। देख लो, सो कांक्रीट अभी ज़्यादा हो गए ना, अभी इसीलिए इधर डाल के चले जाएंगे गाइस। देखा ना भाई लोग यार, अभी का सिस्टम भाई कितना अच्छा है गाइस। अभी यार हाथ से कांक्रीट बनाना नहीं पड़ता है गाइस, ऑटोमेटिक डाल के चला जाता है।